العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. عزیز طلباء کرام، نور الاضاح کتاب الحج کا یہ پانچواں سبق ہے. اس میں ہم انشاءاللہ حج کے مواقیت مکانیہ کو پڑھنے کی کوشش کریں گے. پہلے بتلایا گیا تھا کہ ایک ہوتا ہے میقات زمانی اور ایک ہے میقات مکانی. میقات زمانی سے مراد حج کے مہینے ہیں شوال، ذوالقعدہ اور ذوالحج، اور میقات مکانی سے مراد وہ جگہیں ہیں جہاں سے حج اور عمرہ کا ارادہ کرنے والے کے لیے احرام باندھے بغیر گزرنا جائز نہیں. میقات کی جمع ہے مواقیت، کسی بھی کام کا جو طے شدہ وقت ہو یا طے شدہ جگہ ہو اس کو میقات سے تعبیر کیا جاتا ہے. زمن العبادتی و مکانہا، عبادت کا زمانہ اور عبادت کی جگہ دونوں کے لیے لفظ میقات استعمال ہوتا ہے. اس لیے جب میقات زمانی کہا جائے تو عبادت کا زمانہ اور وقت، اور جب میقات مکانی کہا جائے تو عبادت کی جگہ. تو حج کے میقات مکانیہ سے مراد حدود حرم کے باہر دنیا سے آنے والے لوگوں کے لیے جو جگہیں طے کی گئی ہیں کہ یہاں سے آگے احرام باندھے بغیر جانا جائز نہیں ہے، وہ میقات مکانیہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ مکرمہ میں داخل ہونے والے لوگوں کے لیے کچھ ایسی جگہیں مقرر فرمائی ہیں، ان کی حد بندی کی ہے، جہاں سے حج یا عمرہ کا ارادہ کرنے والے شخص کے لیے احرام باندھے بغیر گزرنا جائز نہیں ہے. اب کون شخص دنیا کے کس علاقے میں رہتا ہے اور جب وہ حج کے ارادے سے مکہ جائے گا تو کون سے میقات کے پاس سے گزرے گا، جس میقات کے پاس سے وہ گزرے گا وہیں اس کو احرام باندھنا ہے، مگر احرام باندھے بغیر وہاں سے آگے بڑھنا درست نہیں ہے. اگر ہم ان میقاتوں پر غور کریں تو اس سے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ سامنے آئے گا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کس بہترین انداز سے مشرق، مغرب، جنوب اور شمال ہر طرف سے آنے والے لوگوں کے لیے بہترین حد بندی فرما دی ہے، جگہ کی تحدید فرما دی ہے. اس زمانے میں زمین کی ناپ تول کے کچھ پیمانے تو تھے نہیں جیسا کہ آج ہیں، تو ایک بہترین جغرافیائی سمتیں مقرر فرمائی ہیں جن میں بغیر کسی دشواری کے لوگ عمل کر سکتے ہیں. تو لکھتے ہیں وَقَدْ حَدَّدَ الشَّارِعُ أَمَاكِنَا يَجِبُ عَلَى كُلِّ مَنْ قَصَدَ دُخُولَ مَكَّةَ أَلَّا يُجَاوِزَهَا إِلَّا مُحْرِمًا بِحَجٍ أَوْ عُمْرَةٍ. شارع نے کچھ جگہوں کی تحدید کی ہے، حد بندی کی ہے. مکہ میں داخل ہونے کے قصد کرنے والے کے لیے واجب ہے، ضروری ہے کہ ان جگہوں سے نہ گزرے مگر حج یا عمرے کا احرام باندھ کر، حج یا عمرے کا احرام باندھ کر. تو شارع نے کچھ جگہوں کی تحدید کی ہے، حد بندی کی ہے. مکہ میں داخل ہونے کا قصد کرنے والے پر لازم اور ضروری ہے کہ ان جگہوں سے نہ گزرے مگر حج یا عمرے کا احرام باندھ کر.
कौन कौन सी जगह है वो, वही अल जुहफतु लियाहली शामी व मिस्रा व मन यमुरु बिअहदिहिमा। जुहफा नाम की एक बस्ती है, एक जगह है, ये पहला मीकात है जो शाम, मिस्र और उस तरफ से आने वाले लोगों के लिए है, अहले मगरिब के लिए। तो शाम और मिस्र और मगरिब से आने वाले जितने लोग हैं उन तमाम के लिए जो मीकात मुकर्रर की गई है वो जुहफा है। दूसरा मीकात दुल हुलैफा है जो अहले मदीना के लिए है, मदीना मुनव्वरा से आने वाले लोग उनके लिए दुल हुलैफा मुकर्रर की गई है। अब कहाँ है, कितने दूर है, तो अभी आपके सामने तौज़ीही नक्शों की मदद से पेश किया जाएगा। तो दुल हुलैफा एक मकाम है मदीना के बाहर, वो अहले मदीना का मीकात है। तो जो लोग भी मदीना से आ रहे हों, खा मदीना के रहने वाले हों या दुनिया भर से पहले मदीना गए अब मदीना से मक्का आ रहे हैं, तो उनको दुल हुलैफा से अहराम बांधना पड़ेगा। तो अहले मदीना के लिए भी है और जो लोग भी वहाँ से गुज़रें। तीसरा मीकात ज़ातु इर्क है, यह अहले इराक के लिए और वहाँ से गुज़रने वाले लोगों के लिए। तो इराक और इस जानिब से आने वाले जितने लोग हैं उन तमाम लोगों के लिए ज़ातु इर्क है। तो जो शख्स भी उस मीकात से आए या उसके महाजात से आए वो ज़ातु इर्क से अहराम बांधेगा। चौथा मीकात कर्नुल मनाजिल है, ये अहले नजद के लिए और जो लोग भी उनके इलाकों से गुज़रें, नजद से होकर मक्का जाएं, तो उन लोगों के लिए कर्नुल मनाजिल है। तो कर्नुल मनाजिल से वो अहराम बांधेगा। ये नाजिल हो गया है, यहाँ पर मीम है, कर्नुल मनाजिल, अहले नजद और वहाँ से गुज़रने वाले, उनके शहरों से गुज़रने वाले लोगों के लिए मीकात है। पांचवा जो मीकात है वो यलमलम है, जो अहले यमन और वहाँ से गुज़रने वाले लोगों के लिए है। तो अब ये पांच मीकात बयान कर दिए गए, यही पांच मीकात दुनिया भर से आने वाले लोगों के लिए मीकात हैं। जो शख्स भी मशरिक से आए या मगरिब से, जनूब से आए या शिमाल से, तो मक्का जाते हुए रास्ते में जो मीकात पड़ रहा है उस मीकात पर उसे अहराम बांधना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम नक्शों की मदद से समझ लेते हैं कि ये कहाँ कहाँ वाक़े है, और फिर हम ये भी देखेंगे कि हम हिंदुस्तान में रहने वालों के लिए मीकात कौन सा होगा। हम मशरिक में रहते हैं, मक्कतुल मुकर्रमा से हिंदुस्तान पाकिस्तान मशरिक में वाक़े है, तो मशरिक वालों के लिए कौन सा मीकात होगा। इसलिए कि जब हम नमाज में अपना रुख करते हैं तो उस तरफ करते हैं जिस तरफ सूरज गुरूब होता है, तो यहाँ से मक्का हमारे लिए मगरिब में वाक़े है, तो मक्का से हिंदुस्तान और ये ममालिक मशरिक में वाक़े हैं। ये एक नक्शा है आपके सामने, अल मवाकीतुल मकानिया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले जो मीकात बयान किया गया था जुहफा, अहले शाम, मिस्र और अहले मगरिब। जुहफा के करीब ही एक मकाम है राविग, तो वहाँ से भी अहराम बांधा जाता है चूँकि वो जुहफा के मुहाजात में है। तो ये पहला मीकात है जो शाम, मिस्र और मगरिब से आने वाले जितने लोग उस जानिब से आएंगे वो सारे के सारे लोग मकाम जुहफा पर अहराम बांधेंगे। दूसरा मदीना मुनव्वरा का है दुल हुलैफा, जिसको अबियार अली के नाम से भी जाना जाता है। अली नामी किसी बादशाह ने यहाँ पर कुएं खुदवाए थे, पानी का बंदोबस्त किया था, तो उसकी तरफ मंसूब करके अबियार अली भी कहा जाता है। तो यह अहले मदीना के लिए मीकात है। तीसरा जो मीकात है अहले मशरिक के लिए ये दाते इर्क है, दाते इर्क
दरीबा भी कहा जाता है उसको, तो मशरिक की जानिब से आने वाले लोगों के लिए रात इर्क है। और चौथा जो मीकात है कर्नुल मनाजिल, इसको वादी सैल कबीर भी कहा जाता है। नजद ताइफ और इस तरफ से आने वाले जितने लोग होंगे उनके लिए ये मीकात है। और पांचवा जो मीकात है यलमलम, इसको सादिया भी कहा जाता है। यमन की तरफ से आने वाले जो लोग हैं वो यलमलम पर एहराम बांधेंगे। इसी तरह ये नक्शा है, इससे भी आप देख सकते हैं। और यहाँ वजाहत की गई है कि शमाल किस जानिब है, जनूब किस जानिब है और मशरिक और मगरिब किस जानिब है। तो यहाँ पर भी वही पांच मवाकित जिक्र किए गए हैं। दुल्हलीफा है ये अहले मदीना के लिए और यही इसका फासला सबसे ज़्यादा लंबा है। और फिर दूसरा है अलजुहफा अहले शाम के लिए नीचे राबिक के मकाम पर। और तीसरा ज़ाते इर्क है अहले इराक का मीकात। फिर कर्नुल मनाजिल है अहले नजद के लिए। और पांचवा यलमलम है अहले यमन का मीकात। जी ये एक नक्शा है, इससे भी आप मीकात को समझ सकते हैं। और इसमें इस बात की भी वजाहत है कि कौन सा मीकात कितना दूर है। तो सबसे ज़्यादा जो मसाफत है वो ज़ुल्हलीफ़ा और मक्का के दरमियान है, 450 किलोमीटर, यानी मदीना से थोड़ा बाहर और मक्का से बहुत दूर है। 450 किलोमीटर के फासले पर यह अहले मदीना का मीकात है। फिर दूसरा जोहफा अहले शाम मिस्र और मगरिब का 183 किलोमीटर के फासले पर है, साहिल समंदर के करीब राबिग के पास। अहले मशरिक और अहले इराक का जो है दाते इर्क वो 93 किलोमीटर दूर है मक्का से। अहले नजद का 75 किलोमीटर दूर है कर्नुल मनाजिल। और अहले यमन का जो है वो 92 किलोमीटर दूर है यलमलम। तो यहाँ से आप ये जान सकते हैं मशरिक मगरिब जनूब और शिमाल। तो अहले मदीना शमाल की जानिब वाक़े हैं, अहले यमन ये तकरीबन जनूब की तरफ वाक़े हैं, और जो ज़ाते इर्क है इराक का मीकात ये मशरिक की जानिब वाक़े है, और जो जुहफा है ये मगरिब की तरफ वाक़े है। इसी तरह ये एक नक्शा है अलमवाकीतुल मकानियतुल हाजी वल मुअतमिर, इसमें भी बहुत उम्दा अंदाज में इन्हीं पांच मवाकीत को बतलाया गया है। ज़ुल्हलीफ़ा है, ज़ाते इर्क है, कर्नुल मनाजिल है, जोहफा है और यलमलम है। आज कुछ मकामात के नाम बदले हुए हैं, पीछे भी बतलाया गया, जैसे कर्नुल मनाजिल को आज असैलुल कबीर के नाम से जाना जाता है। इसी तरीके से यलमलम को आज सादिया के नाम से भी जाना जाता है। जोहफा है अहले शाम मिस्र तुर्की और मगरिब से आने वाले तमाम लोगों के लिए वो है। वो छोटा सा एक गांव है, उसी के करीब एक राबिग नाम की जगह है, तो उमूमन आजकल लोग राबिग से एहराम बांधते हैं। मदीना और ज़ुल्हलीफ़ा के दरमियान 10 किलोमीटर का फासला है। और फिर वहाँ से मक्का के दरमियान यहाँ लिख रहे हैं कि 320, और वहाँ कुछ ज़्यादा बतलाया गया है, तो कमोबेश ये मसाफत है। इसी तरह जो ज़ाते इर्क है, तो ज़ाते इर्क जो अहले इराक का मीकात है उसे आज ज़रीबा के नाम से भी जाना जाता है।
तो अब हमें ये देखना है कि हिंदू पाक के लोग कहाँ से अहराम बांधेंगे। तो अब देखो, अमूमन ये कहा जाता है कि हिंदुस्तान वालों का जो मीकात है वो यलमलम है, यलमलम से अहराम बांधेंगे। तो पहले बहरी जहाज़ के ज़रिए, समंदरी जहाज़ के ज़रिए सफ़र किया जाता था और समंदर के किनारे उतरकर यलमलम के मकाम से अहराम बांधकर मक्का जाया जाता था। लेकिन आजकल अमूमन जहाज़ों का सफ़र होता है, तो जहाज़ों का जब सफ़र होता है तो अब हमें ये देखना पड़ेगा कि किस सिमत से जहाज़ जा रहा है। अमूमन जहाज़ जद्दा उतरते हैं और जद्दा ये मीकात के अंदर है, जद्दा मीकात के अंदर है। लिहाजा अगर जहाज़ जद्दा उतरने वाला है तो जो लोग भी दिल्ली से या मुंबई से या हिंदुस्तान के किसी भी इलाके से जा रहे हैं तो सबसे बेहतर तो ये है कि यही दिल्ली या मुंबई से अहराम बांध लें, और अगर यहाँ ना बांधे तो जद्दा दाखिल होने से पहले ही, मीकात के अंदर जहाज़ के दाखिल होने से पहले अहराम बांध लें। अगर अहराम बांधे बगैर जद्दा में पहुँच गए हैं तो चूँकि बगैर अहराम बांधे मीकात से आप अंदर चले गए, इसलिए दम वाजिब होगा। तो जद्दा अगर जहाज़ जा रहा है, चाहे किसी भी तरफ से जा रहा हो, ओमान से होकर जा रहा हो या दूसरी तरफ से होकर अगर जद्दा जा रहा है, तो वतन में दिल्ली मुंबई में या जहाज़ में अहराम बांधना पड़ेगा। लेकिन अगर जहाज़ बहर अहमर से होकर पहले मदीना जा रहा है तो फिर दिल्ली मुंबई से अहराम बांधने की ज़रूरत नहीं है। मदीना में रहने के बाद जब मक्का जाने का इरादा हो तो फिर ज़ुल्हुलैफ़ा से अहराम बांधा जाएगा, जो अहले मदीना की मीकात है। और अगर जहाज़ जद्दा ना जाए बल्कि दूसरी सिमत से आए और फिर रास्ते में कोई और मीकात वाक़े हो रहा हो, मसलन कर्नुल मनाजिल है या ज़ाते इर्क है, तो जिस जानिब से जहाज़ आ रहा हो, उतरने के बाद सामने जो मीकात हो तो उस मीकात से अहराम बांधा जाएगा। लेकिन उमूमन यही होता है कि हिंदुस्तान से जाने वाले लोग या तो जद्दा उतरते हैं या मदीना उतरते हैं। तो जो मदीना उतर रहे हैं उन लोगों के लिए कोई मसला नहीं, वो मदीना के मीकात से अहराम बांधेंगे। लेकिन जो लोग जद्दा उतर रहे हैं तो वो लोग चूँकि हुदूद हरम के, हुदूद मीकात के अंदर उतर रहे हैं, इसलिए उन लोगों को अहराम दिल्ली मुंबई या अपने वतन से बांधना पड़ेगा। अल्लाह मुझे भी और आपको भी हज और उमरे की सआदत नसीब फरमाए। अब देखें, नक्शों की मदद से उम्मीद है कि इंशाअल्लाह बात समझ में आ गई होगी। आगे लिखते हैं, वयजूज़ लिल हाजी अन युहरिम मिन क़ब्ल अन यसिला अहदा हाज़िहिल अमाकिन। हाजी के लिए जायज़ है कि इन जगहों में से किसी एक जगह तक पहुंचने से पहले ही अहराम बांध ले, जैसा कि मैंने अभी बतलाया आपको कि दिल्ली और मुंबई से अहराम बांध लेगा। बल ذلك افضل ان كان يامن على نفسه الوقوع في محظورات الاحرام, बल्कि ये अफजल है अगर अपने ऊपर अहराम की ममनुआत में वाक़े होने से इत्मीनान हो। अगर आदमी को इत्मीनान हो कि अहराम बांधने के बाद जो चीज़ें ममनू और हराम हो जाती हैं, जैसे इत्र लगाना, बाल या नाखून वगैरह काटना, तो इनसे अगर इत्मीनान हो आदमी को, तो बेहतर ये है कि इन अवाकिन से, इन जगहों से पहले ही अहराम बांध ले। फ़ैन काना बलदुल हाजी बाद हादिहिल अमाकिन मिम्मा यली मक्का। कल भी आपको बतलाया गया था कि एक है हुदूद हरम,
हुदूद हरम ये मीकात से काफ़ी अंदर है। तो अगर किसी शख्स का मकान, किसी शख्स की रिहाइश मीकात के बाहर हो, मक्का से मिले हुए यानी हिल में वो रहता हो, हरम के बाहर हो और मीकात के अंदर रहता हो, तो उस शख्स के लिए क्या है, उसकी मीकात कहाँ है, क्या उसको बाहर आकर मीकात से अहराम बांधना पड़ेगा? तो फरमाए कि नहीं, उसकी मीकात वही है जिस जगह वो रहता हो। मसलन हुदैबिया में रहता हो, जेराना में रहता हो, तो ये मीकात के अंदर है, हुदूद हरम से बाहर है, तो वो जेराना से या हुदैबिया से अपने घर से ही अहराम बांध लेगा। लेकिन हुदूद हरम में दाखिल होना हज और उम्रे के इरादे से अगर हो तो बग़ैर अहराम के जायज़ नहीं। जो भी शख्स हिल में रहता हो, अगर वो मक्का जा रहा है हज या उम्रे के इरादे से, तो उसके लिए हुदूद हरम में अहराम बांधे बग़ैर दाखिल होना जायज़ नहीं है। तो यहाँ उन्होंने ये कहा कि हज और उम्रे के कस्द से अगर जा रहा हो तो अहराम बांधे बग़ैर जाना जायज़ नहीं है। तो क्या जो लोग हज या उम्रे के इरादे से नहीं जा रहे हैं, मक्का में उनकी कोई बिजनेस है, तिजारत है, या जो ड्राइवर लोग हैं बार बार आते जाते रहते हैं, उनके लिए क्या हुक्म है? तो इस सिलसिले में उलमा का इख्तिलाफ है। बहुत से उलमा का ये कहना है कि हर एक को अहराम बांध कर जाना पड़ेगा, चाहे हज या उम्रे के इरादे से जा रहा हो या ना। लेकिन बाद उलमा का ये कहना है कि अगर हज या उम्रे के इरादे से नहीं जा रहा है, बिजनेस के इरादे से जा रहा है, या ड्राइवर है जिसको रोज़ कई मरतबा आना जाना होता है, तो ऐसे लोगों के लिए अहराम बांधे बगैर भी जाना जायज़ है। अल्लाहु आलम। फ़ाइन कानत बलदुल हाजी बाद हादिहि अमाकिनी मिम्मा यली मक्का, अगर हाजी का शहर इन जगहों के बाद हो, उस इलाके में हो जो मक्का से मिला हुआ है यानी हिल में वाक़ हो, फमीकातुहु अय्यु मकानिन अरादहु, तो उसका मीकात वही जगह है जिसका वो इरादा करे, यानी जहाँ से चाहे अहराम बांध ले। लेकिन ला यजूज़ अन यदखुला हुदूद अलहरम बिकस्दिल हज अविल उम्रति इल्ला मुहरिमन, लेकिन उसके लिए जायज़ नहीं है कि वो हुदूद हरम में दाखिल हो हज या उम्रे के इरादे से मगर अहराम बांध कर। तो अहराम बांधे बगैर हुदूद हरम में दाखिल होना उसके लिए जायज़ नहीं है। ये आखिर में जो मसला उन्होंने बयान किया कि अगर उसका मकान, उसकी रिहाइश मीकात के अंदर उन जगहों में हो जो मक्का से मिली हुई हो, तो उसको समझने के लिए ये मैंने आपको कल भी नक्शा बतलाया था, फिर उसको देख लें। मसलन जेराना है, हुदैबिया, तनईम, अरफा वगैरह हैं, और अदात लबन हैं, ये मकामात मीकात से अंदर हैं और हुदूद हरम के बाहर हैं। तो यहाँ से अगर कोई शख्स अहराम बांधना चाहे तो उसको किसी मीकात पर जाने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि अपने ही घरों से वो अहराम बांध सकता है। अब देखें, ज़ुल्हुलैफ़ा तो बहुत दूर है, लेकिन उसके मुकाबिल में हुदैबिया ये 15 किलोमीटर है, तो गोया के हुदूद हरम 15 किलोमीटर है, जबकि मीकात 427 किलोमीटर या 20 या जितना इख्तिलाफ़ के साथ बतलाया जा रहा है। इसी तरह जोहफा 204 किलोमीटर है, लेकिन सनीय जबल मुकत्ता सिर्फ 4 किलोमीटर है। इसी तरह जहत अरफात से 24 किलोमीटर है, तनईम 6 किलोमीटर है, जेराना 16 किलोमीटर है। तो ये मीकात के अंदर हैं और हुदूद हरम के बाहर हैं। तो इन लोगों को हिल्ली कहा जाता है। तो हिल्ली लोगों के लिए ये है कि ये किसी भी जगह से अहराम बांध ले, जिस जगह से बांधेंगे वहीं का एतबार होगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त समझने की तौफीक नसीब फरमाए। वसल्लल्लाहु वसल्लम अला नबीना मुहम्मद वाला आलिही वसहबीही अजमाईन। अस्सलामु अलैकुम। ला तंसौ अलइजाब बिलवीडियो वलइश्तिराक फिल कना तशजीअन लना لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.